चालू होता है हमारा सप्तशृंगी। बहुत प्यारी ड्राइव है, बहुत सीनिक व्यूज़ हैं। मतलब इतने सुंदर व्यूज़ लगेंगे आपको पहाड़ को देख के कि स्ट्रेट कट्स पहाड़ एंड इतनी अच्छी हवा चल रही होगी। मतलब यू विल एंजॉय एवरी बिट ऑफ दिस रूट। इतनी गंदी भीड़ रहती है, मतलब मैं आपको क्या बताऊँ। इसमें ट्राम्स चलते हैं, 2 ट्राम्स लगे हुए हैं जिनकी कॉस्ट काफ़ी सस्ती है, जिस वजह से काफ़ी भीड़ है। मतलब it costs only $100, so here's the view from the tram. It's amazing. आपको सारा ऊपर से बहुत ब्यूटीफुल व्यूज नज़र आएंगे। मतलब अमेजिंग शाम टाइम पे। एंड अंदर फिर से आपको बहुत गंदी भीड़ मिलेगी दर्शन करने के लिए। तो देवी जी ये है, ये पहाड़ पे है। इट्स वेरी बिग पहाड़। एंड